ये जो कपड़ा आप देख रहे हैं ये है जिससे मैं नोज़ साफ़ कर रहा हूँ। बेसिकली टी-शर्ट थी जो पहना करता था, लेकिन अब इतनी सर्दी लगी मैंने अपनी टी-शर्ट को निकाला तो उससे नोज़ ही पहन रखी है। देखिए इसकी हालत क्या हो गई है। इस कपड़े से आपको पहचान आ रहा होगा मेरी हालत क्या हो रखी है। सर्दी सच में एक हेल है। आपकी नाक बंद हो, उसके बाद आप सींक सींक करके नाक साफ कर रहे हैं, उसके बाद गले में दर्द। जहन्नुम, इसी का नाम जहन्नुम है। अमियस्तो।